ये पार्सल रिसीव हुआ है, ठीक है। वॉशिंग मशीन का ये इन्होंने कबाड़ा करके भेज दिया है, देख सकते हैं। बिल्कुल बर्बाद किया है पार्सल के बॉक्स को। तो खोल के देखते हैं क्या हुआ क्या है। वैसे इस प्रोडक्ट की स्कैन नहीं हो रहा है, तो रिटर्न का देख लेते हैं। ये रिटर्न है। is working slow due to does not work when put water in it। तो ये कह रहे हैं कि जो है ना स्लोली चल रही है और इसमें पानी डालो तो नहीं चलता। अभी हम इसमें पानी डाल के दिखाएंगे कि भाई मसला क्या आ रहा है, और फिर उसके बाद हम बताएंगे कि भाई है क्या है, ठीक है। इसको खोलते हैं। चार्ज ये इसका पावर है, इसका ड्रायर है। सही आया तो सब कुछ है। ठीक है, इसको हम पावर पे लगा के देखते हैं। अच्छा, अभी इसमें पानी भी डाल देता हूँ।